देखिए दोस्तों, ये पंखा का फैन बॉक्स है। इसको छत में 20 सेंटर में डाला जाता है। ये लाइट बॉक्स है, इसमें कैंसिल लाइट लगता है। देखिए इस प्रकार टेप मारा जाता है, जिससे मसाला वसाला नहीं भरा है। छोटा मोटा एरिया है, ज़्यादा नहीं है डालना इसमें पाइप। अब इसके बाद आगे बता देंगे छत में कैसे पाइप डलाएगा। देखिए सारा सामान है, बैंड है, टेप है, रोल पाइप है, स्टेट पाइप है। जैसे देख रहे हैं, ये सूता मरा रहा है 20 सेंटर के लिए। जहाँ जहाँ 20 सेंटर आएगा वहाँ पंखा फैन बॉक्स डलाएगा पंखा लगाने के लिए। तो राइट पर आ रहा है, राइट साइड करा जाएगा। साइड में देना है 2 बल्ब कैंसिल बॉक्स छत्ता में।